निश्चिंत भाव में स्मार्टफोन, स्मार्ट टीवी किंबा स्मार्ट स्पीकर बाबद में शुणी किंतु आपण केबे स्मार्ट तकिया बाबद में जानिछन्ते कि? कथाटी शुणा को आश्चर्य लगुले भी एकदम सत। बजार रे एमिति एक तकिया मिलुछि जहाँकि स्पंदन घुंगुड़ी हार मापी पारिबो। गत वर्ष सेप्टेम्बर मासरे Xiaomi ए स्मार्ट तकिया लॉन्च करथिला। ए तकिया को केवल चाइना बजार रे लॉन्च करा जायथिला। तथापि ए तकियार वैशिष्ट्य लोकमानकु आश्चर्य कर देछि। एही तकिया हृदस्पंदन, घुंगुड़ी एवं निश्वास को सठिक भाव में मापी थाए। विश्व निद्रा दिवस अवसर रे आमे आपन को एही तकिया बाबद रे विस्तृत भावे सूचना देबु। स्मार्ट तकिया स्वास्थ्य एवं फिटनेस ट्रैकिंग पई एआई एल्गोरिथम व्यवहार करे। एही स्मार्ट तकिया व्यवहारकारी को सोइपा स्थिति एवं गभीर निद विषय समस्त आवश्यक सूचना देथाय एवं एथिरे ब्लूटूथ कनेक्टिव प्रदान करा जायछि, जहा द्वारा एहा अन्य स्मार्ट डिवाइस सहित संयुक्त होई परिबो। एही तकिया को चार्ज करबा को पड़थाय। तकिया रे 4टी बैटरी थिबा बेले जहाँ 60 दिन पर्यंत व्यवहार पाई शक्ति जोगाई थाए। एही तकियार मूल्य प्राय 3434 टंका होइथिबा बेले चाइना बजार रे ही एही तकिया उपलब्ध। ब्यूरो रिपोर्ट, ONA खबर।